फिल्मों में साउंड इफेक्ट कैसे बनाया जाता है, ये जानकर आपका भी रिएक्शन ऐसा होने वाला है। नंबर 1, मैंने कभी नहीं सोचा था कि फिल्मों में घोड़े की दौड़ने की आवाज फेक होती है। दरअसल इस आवाज को बनाने के लिए नारियल को इस तरफ पटका जाता है। नंबर 2, आपने भी माइनक्राफ्ट गेम जरूर खेला होगा। गेम में चलने की आवाज जरूर सुना होगा। क्या आपको पता है इस चलने की आवाज को इस तरह बनाया जाता है? नंबर 3, क्या आपको पता है डायनासोर की इस डरावनी आवाज को कैसे बनाया जाता है? इस डरावनी आवाज को बनाने के लिए मंकी और शेर की दहाड़ने की आवाज और कई जानवरों की आवाज को इकट्ठा करके एडिटिंग द्वारा इस डरावनी आवाज को बनाया जाता है।